क्या आपको पता है, अगर आप बहुत ज़ोर से चीखते हो, तो आपका पसली भी टूट सकती है और अगर आप चीखे को दबाने की कोशिश करते हैं, तो क्या हो सकता है? इससे आपका कान का पर्दा फट सकता है, गले में जलन हो सकती है और सबसे खतरनाक, आपके दिमाग या आँखें की नसें फट सकती है। हाँ, ये सच है, चीखे को रोकना कभी-कभी जानलेवा भी हो सकता है। चीखे को मत रोकना। तो अगली बार जब चीखे आए तो खुल कर चीखे। जान है तो जहान है।